हेलो, मैं हूँ रेखा यादव और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई। सर्दी का मौसम आते ही कई लोग सर्दी, जुकाम और खांसी के चपेट में आ जाते हैं और कई लोग तो ऐसे होते हैं कि वो इन बीमारियों के चपेट में बार बार आते रहते हैं। अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम है कि अक्सर सर्दियों में आपको बार बार सर्दी, जुकाम और खांसी जैसी बीमारी होती रहती है, तो चलिए आज हम आपको कुछ ऐसे ही आसान से घरेलू नुस्खे बताते हैं जो आपको इस समस्या से निजात दिलाएंगे। नमक के पानी से गरारा करें। जी हाँ, बंद गले को गरारे की मदद से आसानी से खोला जा सकता है। जैसे ही आपको लगे कि आपका गला खराब हो रहा है या उसमें खराश आ रही है, तो बिना देर किए गर्म पानी में नमक डालकर गरारा करें। अगर सूखी खांसी से झट से आराम चाहिए तो अदरक का एक पतला पीस काट लीजिए और उसमें हल्का सा नमक लगा लीजिए। इसके बाद इसे कुछ मिनट तक चबाइए। अगर अदरक को तुलसी के साथ मिलाकर चबाएंगे तो आपको ठंड और कफ दोनों से ही आराम मिलेगा। लहसुन को रोगाणु रोधी माना जाता है, इसलिए ये सर्दी और कफ को प्राकृतिक रूप से ठीक करता है। इसे इस्तेमाल करने के लिए 4 से 5 लहसुन की कलियों को छीलकर थोड़े से घी में भून ले, फिर इसे गर्मा गर्म खाएं। आप चाहें तो इसे हल्का मसल कर सब्जी या सूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सर्दियों में लहसुन का सेवन आपको ठंड और जुकाम से बचाए रखेगा। ठंड में शहद, नींबू और अलसी का पानी भी आपके लिए काफी फायदेमंद है। जब आप पानी में अलसी के बीज को उबालेंगे तो आपको एक गाढ़ा पदार्थ मिलेगा जिससे ब्रोंकियल ट्रैंक साफ होता है। शहद और नींबू नेचुरल एंटीबायोटिक्स माने जाते हैं जो कि सूजन को कम करते हैं। इसलिए जब अलसी के उबले पानी के साथ आप नींबू और शहद मिक्स करके पिएंगे तो ये एक एंटीबायोटिक की तरह काम करेगा जो आपको कफ और सर्दी से आराम दिलाएगा। काली मिर्च की चाय। जी हाँ, गले की खराश और बलगम को निकालने के लिए काली मिर्च की चाय पिए। चाय बनाने के लिए 1 कप पानी में 2 टेबलस्पून ताज़ी पीसी काली मिर्च के साथ 2 चम्मच शहद और 1 कप गर्म पानी मिलाएं। फिर इसे 15 मिनट के लिए ढक कर रख दें और पिएं। तो ये कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे हैं जो आपको बार बार हो रहे खांसी और सर्दी से आराम दिलाएंगे। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारी के लिए देखते रहिए बोल्ड स्काई और हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए।